सो हेलो गाइस, अभी मैं ड्यूटी से आया हूँ। नाइट की ड्यूटी थी 10 से 6 बजे तक। और अभी शाम को सॉरी छत पे घूम रहा हूँ। और ये मेरा व्लॉग है, थोड़ा सपोर्ट कर दो आप लोग। कोई तरीका है भीख मांगने का? गरीब की मदद हो जाएगी यार। और ये मेरा यहाँ का सीन है, ये देखिए। मैं बैक कैमरा दिखा रहा हूँ। ये मेरी यहाँ की लोकेशन है और कंपनी मेरी वो रही, देखो जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा, है ना। और ये अपने बगल में बिल्डिंग है। और ये अपना पार्किंग वगैरह मैं नीचे रहता हूँ इसमें। एक्चुअली मैंने दूसरी वीडियो में बताया था आपको। और ये पीछे का नक्शा दिखाता हूँ आप लोगों को। मंजन भी नहीं किया मैंने ब्रश भी। ये देखिए पीछे का नजारा। ये हाईवे बगल से ही हाईवे है। देखो आपको कार चलती दिख रही होंगी, देखो हो रही है ना। हाईवे है, बगल से हाईवे है। ये आज तो थोड़ा मैं गोरा गोरा दिख रहा हूँ, वैसे तो कालिया दिखता था। सिर्फ बात वहां पे घर पे मैच के अगली मैं 7 तारीख को, हाँ 7 तारीख को मैं घर पे आ रहा हूँ यहाँ से। और गांव में मैं अपने आ रहा हूँ, क्या करूंगा, पगड़ी बांध के आऊंगा मैं आपकी, ठीक है। और जाने के बाद सीधा मैं खड़िया जटूंगा अपने, और भल्ला खाऊंगा, टिक्की खाऊंगा और पेटीज भी खाऊंगा साथ में। और जैसे कि और क्या क्या खाऊंगा मैं। हाँ, जात के मैं पहले ही आऊं नदी पे घूमे। बहुत बहुत दिन से मैं नदी अपनी देखी ना ने, तो यहाँ पे मैं नदी देखना अपनी। और वहां पे बढ़िया अगर पानी चल रहा हो तो लोट जाऊं, नहीं लोट जाऊं पामा तो का पानी के नाने कोई दिक्कत ना ने। अरे जाने झोल मार के। और मैंने एक्चुअली आपको बताया था मेरा नाम रियल अजय अटेला है, पर मेरे को बहुत अच्छा नाम लगता है बाबा टिल्लू। टिल्लू नाम है मेरा। पर ये तो मेरे घर वाले भी बोल रहे थे कि ऐसा नहीं, तो मेरा नाम आज से अजय अटेला, मेरा चैनल का नाम भी अजय अटेला है। और आप लोग भी मेरे को अजय अटेला बुलाया करो। और मैं गोरा कर रहा हूँ या नहीं, और आपसे मैं पूछ रहा हूँ मेरी शादी हो जाएगी या नहीं हो जाएगी। ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। केसो के अगर जिन जिसको लगता है तो वो कमेंट में बताना, जिन जिसको नहीं लगता है मेरा दिल रख देना। झूठी मतलब झूठी तारीफ तो कर ही देना, झूठ बोल देना, क्या हो जाएगा तेरा, ठीक है। हरामी हो बेटा। बाय। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? नेक्स्ट मिलते हैं अगली वीडियो में।